Good morning. Let us do with this basic sum. A, B, and C are three partners who share profit in the ratio of 3:2:1. Means profit sharing ratio kya hai? 3:2:1. Capital balance is Mr. A 20,000, Mr. B 30,000, and Mr. C 50,000. Realization of assets after payment of liabilities. Realization amount, first realization 24,000 and second realization is 36,000. Show the distribution of cash if cash is distributed in profit sharing ratio and cash is distributed in capital ratio. मतलब हमें दो बार ही कैलकुलेट करना है, दो बार स्टेटमेंट बनाने हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैश. फर्स्ट ऑन द बेसिस ऑफ प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो एंड सेकेंड वन इज ऑन द बेसिस ऑफ कैपिटल बैलेंस रेशियो. तो पीएसआर तो इनका गिवन है 3:2:1. कैपिटल रेशियो क्या होगा इनका? 20,000:30,000:50,000. 40 रिमूव कर दो, 2:3:5. पीएसआर इज 3:2:1 एंड कैपिटल बैलेंस रेशियो इज 2:3:5. Okay, now serial number, we have to prepare first column for serial number, second column for particulars, then next column for cash, then next is total liability, and then A, B, C, three partners. First one, balance is, you have a capital balance, cash is there? No. No, ma'am. Mr. A, capital balance is 20,000. Mr. B, capital balance is 30,000. And Mr. C, capital balance is 30,000. Okay. This is the statement of distribution of cash in the profit sharing ratio, which is 3:2:1. Okay. अभी यहाँ पे distribution of cash करना है. Cash available नहीं है. Okay, total liability how much? 1 lakh. We have two realization. First realization is 24,000 and second realization is 36,000. Then first realization how much? 24,000. Okay, this 24,000 we have to distribute to three partners A, B, and C in the ratio of PSR, profit sharing ratio. Distribute karo, divide karo 24,000 in the ratio of 3:2:1. 12,000. See, 24,000. Okay, 24,000 divided by 6 into 3, 12,000. 24,000 divided by 6 into 2 is 8,000, and 24,000 divided by 6 into 1 is 4,000. Total is 24. Okay, then total liability minus करेंगे, minus figure को हम bracket में लिखेंगे 24,000. Okay. Then amount available is 76,000. 76,000. 20,000 minus 12,000, 8,000. 30,000 minus 8,000, 22,000. 46,000. Then 24,000 minus 24,000, nil. You know, cash amount available is nil. Okay. Then second realization, how much? 36,000.
36,000. Then this 36,000 we should distribute करेंगे कौन सा रेशियो PSR प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो 3:2:1. अगेन 36,000 डिवाइडेड बाय 6 इनटू 3 18,000 डिवाइड बाय 6 इनटू 2 12,000 and 36,000 divided by 6 into 1 is 6,000. Okay, and then total liability may say 36,000 hum minus kar denge. This is 76,000 minus 36,000 is 40,000, and then 8,000 minus 18,000. 8,000 minus 10,000. Minus 10,000. Bika 10,000. 40,000. Okay. Then same procedure for capital statement of distribution as per capital balance ratio. Again, capital balance is first step is same. Okay. The next step is first realization. Okay. First realization, how much? 24,000. This 24,000 we have to distribute in the ratio of 2:3:5, capital balance ratio. Okay. So 24,000 less 24,000 from total liability. Okay. Then 24,000 divided by 10 into 2. 24,000 divided by 10 into 3 and 24,000 divided by 10 into 5. See, in tino ka total kya? 24,000. Then minus karenge, 10,000 minus 24,000 is 76,000. 20,000 minus 4,800 is 15,200. 30,000 minus 7,200 is 22,800, and 50,000 minus 12,000 is 38,000. The next step is second realization. Second realization, how much? 36,000. Okay, then less 36,000. This 36,000. अगेन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे 2:3:5 के रेशियो पे. 36,000 डिवाइडेड बाय 10 इनटू 2. 36,000 डिवाइड बाय 10 इनटू 3 एंड 36,000 डिवाइड बाय 10 इनटू 5. अगेन 76 minus 36,000, we get 40,000. 15,000 minus 7,200, 8,000 in B, 12,000 and in C, 20,000. Total is 40,000. अगर 20,000 और हमारे पास realization होते हैं, तो हम इनका dues pay कर दिए होते थे, correct? Yeah. Okay. Okay. Yeah. Understood? Yes, ma'am. Yeah. Now, question number 3. A, B, and C are partner sharing and losses, profit and losses. Sorry, A, B, and C partners sharing profit and losses in the ratio of 4:2:1. Means inka PSR kya hai? 4:2:1. They decide to dissolve the partnership as on 31st March 2017 when their balance sheet was as under. In liability side, partner's capital, partner A, partner B, and partner C.
10% loan, unsecured, bills payable, creditors. Okay, and asset side, land and building, machinery, debtors, stock, and cash at bank. ₹1,600 has to be provided for realization expenses. Thereafter, all cash received should be distributed among the partners. The amount were realized as follows. Matlab, ye asset ka realization in installment ko four realization hai. First realization, second realization, third realization, and fourth realization. The actual realization expenses were ₹1,000. Okay, see this. Yahan par kya bola usne ki 1,600 has to be provided for realization expenses. But out of 1,600, sirf 1,000 hi expense hua hai karke. So, baad mein hum wo 600 add back kar denge. Prepare statement showing piecemeal distribution of cash as per excess capital method. Okay, introductory lecture mein maine aapko bataya tha ki before distribution we have to prepare two statement. First statement is excess capital statement and second one is distribution of cash. Correct? Yes, ma'am. So first we have to prepare a statement of excess capital. Okay, solution. Statement of excess capital. First column for steps, second column for particulars. Next three column for partners. How many partners are there? A, B, and C. A, B, C. Okay. Step number one, first step is capital balances. Okay. A ka kitna hai? 2 lakh. Kahan se liya humne? Balance sheet se. See, A ka balance kitna hai? 2 lakh. B ka 1,20,000. And C ka 40,000. Okay. First step is capital balance. आपको अगर फॉर्मेट याद होगा, सी कैपिटल बैलेंस में हमें क्या क्या लेना है, कैपिटल प्लस करंट अकाउंट, क्रेडिट बैलेंस प्लस रिजर्व प्लस प्रॉफिट माइनस लॉसेस माइनस करंट अकाउंट क्रेडिट बैलेंस माइनस ड्राइंग्स. तो इन दिस सम इज देयर एनी रिजर्व्स, प्रॉफिट या लॉसेस या फिर करंट अकाउंट है क्या? नो देन फिर हम लोग यहाँ पर जस्ट कैपिटल बैलेंस को ही एडजस्टेड कैपिटल लेंगे. देन स्टेप नंबर टू इज पीएसआर, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. हाउ मच इज द प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो? 4:2:1. ए का 4, बी का 2 एंड सी का 1. The next step is unit capital. Unit capital का formula क्या है? Capital balance divided by PSR. Okay, step number one divided by step number two. Okay, capital balance how much? 2 lakh divided by उसका PSR कितना है? 4. 50,000. Is equal to 50,000. 1,20,000 divided by 60,000 and C 40,000. Then step number four is base capital. Base capital में हमें क्या करना था? जिसका सबसे कम unit capital है वो हमारा base capital बन जाएगा. Means lowest 40,000. Lowest unit capital.
Okay, lowest unit capital. Then lowest unit capital is 40,000. Means हम लोग C वाला amount, C का जो amount है वो हमारा base capital बन जाएगा 40,000. After this, next step is proportionate capital. Okay, proportionate capital is equal to, what is the formula? Capital balance. Capital into PSR. Base capital into PSR. Proportionate capital is equal to base capital into PSR. हमारा बेस कैपिटल कितना है 40,000 इन 1,60,000 1,50,000 करेक्ट 1,60,000 80,000 80,000 40,000 या द नेक्स्ट स्टेप इज एक्सेस कैपिटल एक्सेस कैपिटल एक्सेस कैपिटल इज इक्वल टू प्रोपोर्शनेट कैपिटल माइनस capital balance capital balance minus proportionate capital okay excess capital is equal to proportionate excess capital is equal to capital balance minus proportionate capital then 2 lakh minus 40,000 is 40,000 become 40,000 zero nil zero देन अगेन फिर से हम स्टेप करेंगे नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा सेवेंथ इज प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अभी सी का तो नील हो गया है तो ए और बी का पीएसआर कितना है 4:2 ओके देन नेक्स्ट स्टेप इज यूनिट कैपिटल अगेन यूनिट कैपिटल इज इक्वल टू नाउ हियर excess capital in excess capital divided by PSR okay excess capital divided by PSR excess capital how much 40,000 divided by 4 10,000 20,000 the next step is base capital whichever is lower 10,000 and 20,000 10,000 okay lowest capital is base capital then next is proportionate capital is equal to base capital into PSR base capital is 10,000 into 4 how much 40,000 and 10,000 into 2 kiya to 20,000 yeah then next is excess capital excess capital is equal to interim excess capital minus proportionate capital abhi dekho yahan par excess capital ye wala lenge theek hai 40,000 to yahan par hum log interim likh dete hain interim excess capital okay interim excess capital minus proportionate capital interim kitna hai 40,000 minus 40,000 zero yeah zero 40,000 minus 20,000 okay abhi dekho hame yahan se pata chala ki kiska sabse zyada proportion hai b ka matlab jab hum log apna liabilities ko pay karna start karenge acha wo order of payment yaad hai order of payment first step is पहले हमें किसको पे करना होता है पार्टनर्स कैपिटल फर्स्ट हमें किसको पे करना होगा करंट लायबिलिटीज फर्स्ट हमें प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स देन करंट लायबिलिटीज में सिक्योर्ड एंड अनसिक्योर्ड अगर सेम कैटेगरी के लायबिलिटीज हैं तो हम उन्हें प्रोरेटा बेसिस पे देंगे प्रोरेटा बेसिस मतलब प्रोपोर्शनेटली उनके प्रोपोर्शन के हिसाब से तो वो नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं फर्स्ट ऑर्डर ऑफ पेमेंट
order of payment. Here, first pay to पहले हम किसको pay करेंगे? B कितना? 20,000 रुपीस. 20,000 कहां से पता चला हमें? लास्ट स्टेप देखो. 20,000 मतलब पहले हम लोग बी को देंगे 20,000. देन नेक्स्ट स्टेप इज पे टू. एक लाइन ऊपर देखो. हाँ, लास्ट वाले से हमें पता चला कि हाँ उसको पहले पे करना है. देन एक लाइन उसके अबव जाओ. 40,000 एंड 20,000 मतलब ए एंड बी को जाएगा. देन पे टू ए एंड बी रुपीज कितना है दोनों का टोटल? 40+20 60,000. अगर पैसे बचे तो पे टू ए बी एंड सी इन देयर पी एस आर. ओके, तो फर्स्ट हमें पहले अपने वो करंट लाइबिलिटीज नॉन करंट लाइबिलिटीज को पे करने के बाद पार्टनर्स लोन पे करने के बाद पैसे बचे तो हमें ये ऑर्डर ऑफ पेमेंट फॉलो करना है. फर्स्ट पे टू बी. यहाँ से पता चला हमें एक्सेस कैपिटल मेथड से कि बी का अमाउंट देखो एक्सेस कैपिटल बच रहा है करके. तो पहले हम बी को 20,000 दे देंगे. उसके बाद एक लाइन ऊपर देखना है. 40+20 मतलब ए एंड बी को मिलेगा एंड एंड में तीनों पार्टनर्स को मिलेगा. ठीक है. द नेक्स्ट स्टेप इज स्टेटमेंट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैश. ठीक है. फर्स्ट अभी हम यहां पर देखते हैं करके कि हमारे पास लाइबिलिटीज कितनी. बैलेंस शीट में जाएंगे. पार्टनर्स कैपिटल इन थ्री कॉलम्स. 10% लोन, बिल्स पेएबल एंड क्रेडिटर्स. हाउ मच? 6 कॉलम. ओके, तो फर्स्ट कॉलम अपना आ जाएगा डेट का. ओके, फर्स्ट कॉलम फॉर डेट. नेक्स्ट कॉलम फॉर पर्टिकुलर्स. देन नेक्स्ट कॉलम फॉर कैश. नेक्स्ट कॉलम फॉर टोटल क्लेम्स या फिर टोटल लाइबिलिटीज. देन अभी यहाँ पर स्टार्ट करते हैं. हम यहाँ पे ना सीक्वेंस में लिखेंगे. ठीक है. पार्टनर्स कैपिटल तो एंड में पे करना होता है इसलिए इनका कॉलम लास्ट में आएगा. देन आफ्टर दिस देखो 10% लोन, अनसिक्योर्ड, बिल्स पेएबल एंड क्रेडिटर्स. ये तीनों सेम कैटेगरी के लोग हैं. सेम कैटेगरी मतलब सेम कैटेगरी मतलब करंट लाइबिलिटी होल्डर्स. करेक्ट. ये करंट लाइबिलिटी है 10% लोन, अनसिक्योर्ड, बिल्स पेएबल एंड क्रेडिटर्स. तो हम लोग क्या करेंगे? यहाँ पर लिखेंगे 10% लोन, देन बिल्स पेएबल, नेक्स्ट इज क्रेडिटर्स, नेक्स्ट इज पार्टनर ए, पार्टनर बी, पार्टनर सी. ओके, सी डेट पर्टिकुलर्स कैश टोटल क्लेम्स 10% लोन बिल्स पेएबल क्रेडिटर्स मिस्टर ए मिस्टर बी एंड मिस्टर सी. अभी हम इनके अमाउंट लेकर आएंगे कहां से? बैलेंस शीट से. डेट डिसोल्यूशन कब हो रहा है इनका? सी यहां पर डेट था Dissolve the 31st March. Okay, their balances is okay. March 2017 opening balance. Okay, balances. Or forward. Then cash. Is there any cash? Yes, 1,000. Okay. 10% on how much? 80,000. Bills payable 60,000, creditors 60,000. Okay, 80,000, 60,000, 60,000. A, B, and C का यहाँ से ले लेते हैं. ठीक है.
A, B, and C. Okay. Then total claims is equal to इन सबको हम ऐड करेंगे. टोटल क्लेम इज 5,60,000. ओके, नाउ बिफोर गोइंग टू पे मींस प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स, देन फिर पार्टनर्स लोन, देन पार्टनर्स कैपिटल. फिर से क्वेश्चन रीड करते हैं. देखो बैलेंस शीट के नीचे क्या लिखा है. ₹1,600 हैज टू बी प्रोवाइडेड फॉर रियलाइजेशन एक्सपेंसेस. सी वी हैव ओनली 1,000 इन कैश कॉलम. तो 1,000 में से हम 1,600 पे कर सकते हैं क्या? नहीं, है ना. तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अपना फर्स्ट रियलाइजेशन वाला अमाउंट यूज करेंगे. देन यहाँ पर हम लोग लिखेंगे फर्स्ट रियलाइजेशन हाउ मच, 1,20,600. ओके, देन अमाउंट अवेलेबल या फिर कैश अवेलेबल इज, अमाउंट अवेलेबल इज हाउ मच, 121,600. Yes, then अभी हम पे कर सकते हैं, हमारे पास सफिशियंट अमाउंट है. देन लेस लेस रियलाइजेशन एक्सपेंसेस. ओके, हाउ मच रियलाइजेशन एक्सपेंसेस, 1,600. ओके, माइनस करेंगे 1,21,600 माइनस 1,600. How much? 1,20,000. Okay. Okay. The next is okay. ओके, देन रियलाइजेशन पे कर दिया. नौ बारी आती है हमारे लोन, बिल्स पेबल एंड क्रेडिटर्स. ये यहाँ पर ध्यान रखना है एक पॉइंट कि जब तीनों लाइबिलिटीज, ये तीनों होल्डर्स, अगर इन तीनों, ये तीनों सेम कैटेगरी के हैं तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं, इनके प्रोपोर्शनेट बेसिस पे देते हैं. अच्छा, इनका प्रोपोर्शन कैसा बनेगा, 10% लोन, बिल्स पेबल एंड क्रेडिटर्स का. हम लोग वर्किंग नोट करते हैं. वर्किंग नोट, वर्किंग नोट, सी 10% लोन, बिल्स पेबल एंड क्रेडिटर्स. 10% लोन हाउ मच, 80,000. बिल्स पेबल 60,000, क्रेडिटर्स 60,000. इनका रेशियो क्या बन जाएगा, 8:3:6. बट इसको और हम सिंप्लीफाई वे में कर सकते हैं, और छोटा कर सकते हैं, 2:3:3. ओके, 2:3:3. Now, this 1,20,000 we distribute in their proportionate ratio. So next step is less paid to 10% loan, bills payable, and creditors. Okay. Yeah. How much? ये 120,000 और ये कितना है टोटल, तीनों का टोटल करो 2,00,000. मतलब ठीक है, हम पे कर सकते हैं. तो माइनस करेंगे 1,20,000 माइनस 1,20,000. पूरा हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं. सी माइनस की फिगर को ब्रैकेट में लिखना है. ओके, यस. द नेक्स्ट स्टेप इज 120,000 को अभी डिस्ट्रीब्यूट करो इनके रेशियो पे. इनका रेशियो क्या है, 2:3:3. करेक्ट. एक मिनट, 4:3:3. नाउ डिस्ट्रीब्यूट करो 1,20,000 डिवाइडेड बाय 10 into 4, 48,000. 1,20,000 divided by 10 into 3, 36,000. And 1,20,000 divided by 10
इंटू थ्री 36,000, तीनों का टोटल कितना हो गया 1,20,000, और यहाँ पर भी हम टोटल क्लेम से 1,20,000 माइनस कर देंगे. ओके, 5,60,000 माइनस 5,60,000 माइनस 1,20,000 44,000. ओके, एंड देन हियर अमाउंट इज nil, है ना. कैश अवेलेबल इज nil, कैश कॉलम nil, टोटल क्लेम में 4,40,000. नाउ माइनस करो 80,000 माइनस 48,000, हाउ मच 32,000, 36,000 एंड 36,000, सॉरी 24,000 एंड 24,000. पार्टनर्स कैपिटल को हमने टच भी नहीं किया है, एज इट इज नीचे ट्रांसफर हो जाएगा. करेक्ट, देन यहां तक समझा, अंडरस्टूड? यस मैम. नेक्स्ट स्टेप इज, अभी देखो फिर से हम इनका काउंट करते हैं, 10% लोन, बिल्स पेएबल एंड क्रेडिटर्स कितने 80,000, है ना, टोटल 80,000. हम फिर से लेकर आएंगे अपना अमाउंट, एक मिनट था, आप लोग ब्रैकेट में लिखो, मैं माइनस में लिखती हूँ करके. मुझे यहाँ पे माइनस करना है. ओके, इन तीनों का टोटल किया तो 80,000. नाउ अभी हमारे पास कैश अवेलेबल है क्या? कैश अवेलेबल, यस और नो? नील ना, कैश इज नॉट देयर. तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अपना सेकेंड रियलाइजेशन वाला अमाउंट लेंगे 1,00,000. Then next is second realization, how much? 1,00,000. Okay, अब इस 1,00,000 को हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे पहले इन तीनों लाइबिलिटीज को, 10% on bills payable and creditors. कैश हमारे पास 1,00,000 है और इन तीनों का टोटल अभी कितना है 80,000. तो हम 1,00,000 देंगे या 80,000 देंगे? 80,000. 80,000. The next step is paid to 10% loan, bills payable and creditors. How much? 80,000. Okay, 80,000 देंगे और इस 80,000 को हम distribute करेंगे इन तीनों को उनके PSR ratio, उनके proportionate ratio पे. उनका proportionate क्या है? 4:3:3. Okay, तो अभी distribute करो 80,000 divided by 10 into 4. फिर ये हो जाएगा 3, 24,000 and 24,000. 80,000 को हमने डिस्ट्रीब्यूट किया. यहाँ पर 80 हमने क्यों लिया? क्योंकि देखो इन तीनों का टोटल यहाँ पर कितना है 80,000. तो पहले हम उस 80,000 को पे करते हैं. आउट ऑफ 1,00,000 80,000 हमने लाइबिलिटीज पे किए, बैलेंस कितना बचा? 20,000. और यहाँ पर 32,000 माइनस 32,000, ये हो जाएगा nil, nil, nil. मतलब हमने करंट लाइबिलिटीज को पे कर दिया और ये पार्टनर्स कैपिटल का अमाउंट, इसको अभी तक हमने टच भी नहीं किया, एज इट इज इसको ट्रांसफर कर देंगे. ओके, यहाँ पर आ जाएगा कैश अवेलेबल इज 20,000. सी, कैश अवेलेबल हमारे पास 20,000 है एंड टोटल क्लेम से हम 80,000 माइनस कर देंगे, है ना, 80,000, क्योंकि 80,000 हमने पे किया है लाइबिलिटी होल्डर्स को, करंट लाइबिलिटीज को. आउट ऑफ 4,40,000 माइनस करो 4,40,000 माइनस 80,000, हाउ मच? 3,60,000. अभी देखो हमारे पास कैश अवेलेबल है कितना 20,000. अब बारी किसकी आती है? पार्टनर्स को पे करने की, बराबर. इससे पहले हमने एक स्टेटमेंट बनाया था एक्सेस कैपिटल, जहां से हमें पता चला कि किस पार्टनर को हमें पहले अमाउंट देना है. तो पहला पार्टनर कौन है? मिस्टर ए. उसको कितना अमाउंट देना है? 20,000. ओके, तो हमारे पास 20,000 है क्या कैश? यस मैम. यस, तो हम लोग नेक्स्ट स्टेप लिखेंगे लेस पेड टू मिस्टर ए.
कितना सॉरी मिस्टर ई नहीं मिस्टर बी सॉरी मिस्टर बी कितना 20,000 हमारा कैश हो जाएगा नील और ये 20,000 हम शो करेंगे बी के कॉलम में 20,000 ओके देन यहां से भी 20,000 माइनस करते हैं तो आउट ऑफ 3,60,000 20,000 पे हो गया तो बैलेंस बचा 3,40,000 ओके यहाँ पर ये एज इट इज आ जाएगा 2,00,000 यहाँ पर 1,20,000 माइनस 20,000 1,00,000 एंड ये 40,000 ओके देन नेक्स्ट स्टेप इज अभी हमारे पास कैश अवेलेबल नहीं है बट हमारे पास रियलाइजेशन का अमाउंट है अभी हम लोग लेंगे थर्ड रियलाइजेशन ओके थर्ड रियलाइजेशन हाउ मच 1,58,000 ओके नाउ 1,58,000 अब किसको पे करना होगा हमें तीनों पार्टनर्स को एंड बी हम पहले किसको पे करेंगे देखो पे टू मिस्टर ए एंड बी रुपीज 60,000 इन देयर PSR इनका PSR क्या था वो हमारे देखो यहाँ से मिल जाएगा 4:2:1 ओके नाउ अभी हमें ए एंड बी को देना है 20,000 इन देयर PSR तो नेक्स्ट स्टेप इज लेस पेड टू मिस्टर ए एंड मिस्टर बी ओके हाउ मच 60,000 यहाँ से हम लोग माइनस करते हैं 1,58,000 माइनस 60,000 बैलेंस बचा 98,000 ओके देन यहाँ पर भी हम 60,000 शो करेंगे और ये 60,000 हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ए एंड बी को इन देयर PSR डिस्ट्रीब्यूट करो 60,000 40,000 20,000 40,000 माइनस करना है ना 40,000 एंड 20,000 देन यहाँ पर लिखेंगे कैश अवेलेबल इज 98,000 यहाँ पर क्लेम से माइनस कर देंगे 3,40,000 माइनस 60,000 बैलेंस बचा 2,80,000 यो 2,00,000 माइनस 1,60,000 1,60,000 80,000 एंड लास्ट वन इज 40,000 अभी हमारे पास कैश अवेलेबल कितना है 98,000 बराबर नाउ अभी भी है हमारे पास नाउ अब हम तीनों पार्टनर्स को ये अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे तो लेस पे टू ए बी एंड सी ओके पे करते हैं पे करो 98,000 यहां से हम माइनस कर देते हैं 98,000 सेम योर 98,000 और इधर पे 98,000 डिवाइडेड बाय 10 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 3 98,000 माइनस करेंगे कैश अवेलेबल इज नील बाय 10 सॉरी सी तीनों का जब 4+2 अच्छा 7 है ना सॉरी 4+2 7 है वही बाय मिस्टेक यो 7 और 7 एंड इसका रेशियो इज 2 और 7 रेशियो 1 करेक्ट अभी बराबर है यस मैम माइनस करेंगे 2,80,000 माइनस 98,000 182,000 1,04,000 52,000 एंड 26,000 ओके अभी भी हमारे पास फोर्थ रियलाइजेशन है फोर्थ रियलाइजेशन हाउ मच 55,400 देन फोर्थ रियलाइजेशन इज 55,400 फिर से हम इस फोर्थ रियलाइजेशन को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे
फोर्थ रियलाइजेशन, बट बिफोर फोर्थ रियलाइजेशन हमने लास्ट में देखो क्वेश्चन में रीड किया था करके देखो यहाँ पर लास्ट में क्या बोला है, द एक्चुअल रियलाइजेशन एक्सपेंसेस वर 1000, बट हमने देखो स्टार्टिंग में कितना माइनस किया है 1600, तो यहाँ पर वो जो 600 एक्सेस है वो हम ऐड कर देंगे, ऐड रियलाइजेशन एक्सपेंसेस हाउ मच 600, तो कैश अवेलेबल इज 56,000. Now this 56,000 we distribute to all partners. So let's pay to Mr. A, Mr. B, and Mr. C. Okay, 56,000. Then ye ho jayega nil. Same year 56,000. और ये 56,000 डिस्ट्रीब्यूट होगा तीनों पार्टनर्स को इन देयर पीएसआर 4:2:1 करेक्ट, देन 56,000 डिवाइडेड बाय 7 × 4 इज 32,000, 56,000 डिवाइडेड बाय 7 × 2 इज 16,000 एंड 56,000 डिवाइडेड बाय 7 × 1 इज 8,000, सॉरी माइनस करना है, ओके देन माइनस करेंगे 182,000 माइनस 56,000 126,000 यो 1,04,000 माइनस 32,000 72,000 नेक्स्ट इज 36,000 एंड नेक्स्ट इज 18,000, अभी भी देखो टोटल कितना आ रहा है 126,000, ये हो जाएगा अनपेड dues. See, अगर हमारे पास और realization का amount होता तो ये जो partners जिनका अभी भी मतलब इतना unpaid dues इतना रह गया है pay करना करके तो अभी हम आगे pay नहीं कर सकते, okay? Then unpaid dues is 126,000. See, 126,000 and your total claim अभी भी pending है 126,000. Understood? With this, this sum is done. Thank you so much.